हेलो दोस्तों, देखो ये है हमारा पावरफुल रेड मॉन्स्टर ट्रक। ये कंस्ट्रक्शन साइट पर मिट्टी लेके जा रहा है। ब्रूम ब्रूम। अरे रुको, आगे देखो, इतना सारा गीला कीचड़। ओह नहीं, ट्रक तो फंस गया। ट्रक पूरी जान लगा रहा है। व्रूम व्रूम। पहिए घूम रहे हैं लेकिन ट्रक बाहर नहीं आ पा रहा। ओह नो, ये तो और धंसता जा रहा है। अब क्या होगा? ट्रक को कौन बचाएगा? क्या हमें सुपर जेसीबी को बुलाना चाहिए? हाँ, चलो बुलाते हैं। वो देखो, आ गई हमारी येलो जेसीबी बैकहाउ लोडर। ये बहुत ताकतवर है। ये ट्रक को जरूर बचा लेगी। जेसीबी ने अपनी लोहे की चेन निकाल ली है। चलो इसे ट्रक से बांधते हैं। अब सब तैयार हैं। दोस्तों सब मिलके बोलो 1 2 3 पुल। बस थोड़ा और ये पॉप, ट्रक कीचड़ से बाहर निकल आया। हुर्रे! थैंक यू जेसीबी, तुमने बहुत अच्छा काम किया। दोनों दोस्त अब खुश हैं। अगर आपको ये रेस्क्यू पसंद आया तो लाइक का बटन दबाओ और चैनल को सब्सक्राइब करो। बाय बाय।